सब्सक्राइब करें सेहत जिंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली मौलिक डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो चुका है। हम आपके सवालों के जवाब आज फिर ले रहे हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग हमारे प्रोग्राम को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं। साथ ही साथ हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप बेल आइकन को जो है वो क्लिक करें ताकि आपको हमारे प्रोग्राम जो है वक्त पर पहुंच सके। नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है कि हम सवाल जवाब जो हैं इतने ज़्यादा हो गए हैं कि हम उन्हीं सवाल जवाब को लेंगे जो बहुत ज़रूरी होंगे, क्योंकि एक ही किस्म के सवालात बार बार आ रहे हैं और हम बार बार तफसील से उनका जवाब देते हैं। तो आते हैं पहले सवाल की तरफ। नसीम मलिक साहब हैं, उम्र 26 साल है, जवान हैं, कद 5 फुट 10 इंच है, वज़न 81 किलो है। इनकी टांगों, घुटनों में और हड्डियों में से टक टक की आवाज़ें आती हैं। तो ये समझते हैं क्या ये ख़तरनाक है? देखिए भाई, कद भी आपका अच्छा है, वज़न ज़्यादा है। वज़न अगर आप कम करेंगे तो आसानी से आपके दिमाग में ये बात आ जाएगी कि 2-3 हफ्तों में ही ये टिक टिक की आवाज़ बंद हो जाएगी। दूसरा, कुछ लोगों को अगर गाहे बगाहे किसी जोड़ से आवाज़ आ जाए तो वो उसे बार बार सुनने के लिए उस जोड़ को उसी जाविये से मोड़ते हैं। कुछ लोग उंगलियों को मोड़ते रहते हैं, उंगलियों से टक टक की आवाज़ आएगी। कुछ लोगों को अगर घुटने मोड़ने से या फैलाने से कोई आवाज़ आ जाती है तो वो बार बार उसे सुनने के लिए बार बार उसी एंगल से जो है घुटने को मोड़ते हैं। ये एक बुरी आदत है। तीसरी बात जो कि बहुत मुस्तनद है हिकमत में भी, आयुर्वेदिक में भी, मेडिसिन में भी, कि ऐसे लोग पानी कम पीते हैं, इनका वज़न ज़्यादा होता है। जो लोग तंबाकू नोशी करते हैं या किसी किस्म के तंबाकू को इस्तेमाल करते हैं, उनके भी जोड़ों से ये आवाज़ें आती हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनका कभी बचपन में या नौजवानी में कोई एक्सीडेंट हुआ हो किसी जोड़ के ऊपर, और वो जोड़ के साथ बहुत सी लिगामेंट्स होती हैं, अगर वो ज़ख्मी हो जाएं तो कुछ एंगल्स में बैठते हुए, जैसे घुटने मोड़ते हुए या नमाज में अत्तहियात पे बैठते हुए घुटनों से आवाज़ आ सकती है। तो आगाही के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि पहले तो यह कि आप मोबाइल हों, एक्टिव हों, वर्जिश करते हों, पानी ज़्यादा पीते हों, नशा कोई ना करते हों। वज़न कम करने के लिए हमने हमेशा से कहा है कि चिकनाई वाली जो अशिया हैं, गोश्त वाली जो अशिया हैं, इनको कम से कम इस्तेमाल करें। बेकरी का सामान कम से कम इस्तेमाल करें, और जो सोडा ड्रिंक्स हैं, कोका कोला ड्रिंक्स हैं, इनका इस्तेमाल हद्दुल वसा कम कर दें। अगर आपको फिर भी 1-2 हफ्ते के बाद भी जो है कोई शिकायत हों, जोड़ों से आवाज़ें आती हों, या आपको किसी ख़ास पोजीशन में बैठने से कोई तकलीफ़ होती हो, तो फिर आप जो है किसी भी अपने फैमिली मालिक से अपने शहर में दिखा दीजिएगा। इंशाल्लाह ये कोई बड़ी बात नहीं है, इंशाल्लाह आपको आराम आ जाएगा। शुक्रिया।